बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू जायका बाय नाज। जब बच्चों का दिल KFC जैसे कुरकुरे और करारे फ्राई चिकन का हो तो बाहर से महंगा चिकन ख़रीदने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं वही रेस्टोरेंट जैसा मज़ेदार कुरकुरा और करारा चिकन घर पर कैसे बनाया जा सकता है, भी आसान तरीके और साफ़ सुथरे और कम बजट में। नहायत ही लाजवाब, अंदर से जूसी और बाहर से क्रंची। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हैं हमारे ख़ास लेग पीस। इनको हमने अच्छी तरह नमक और सिरके वाले पानी में 10 मिनट पहले भिगोकर अच्छे से वॉश कर लिया है। इस तरह से आपने कट लगाने हैं कि गोश्त हड्डी से थोड़ा अलग हो जाए। जब तक हम कट लगा रहे हैं, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। तमाम पीसेस को इसी तरह कट लगाने हैं जैसे ये कट लग चुके हैं। जितने बेहतर कट लगेंगे इतना ही परफेक्ट बनेगा हमारा चिकन, क्रंची और अंदर से जूसी। और इसकी कटिंग में ही सारा कमाल है। तमाम पीसेस को आपने इसी तरह कट लगाने हैं जैसे ये कट लग चुके हैं। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है इसको मैरिनेशन करने का। यकीन करें, हमारे तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत ही मज़े का बनेगा और आपका दिल इसे बार बार बनाने को करेगा। ये देखें, तमाम पीसेस को, लेग पीस को कट लग चुके हैं। इस तरह हमें कट लगाने हैं। अब एक खुला बर्तन लें इसको मैरिनेट करने के लिए ताकि अच्छे से ये मैरिनेट हो जाए। अब है बारी मसालों की। मसालों में हम सबसे पहले शामिल करेंगे हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम नमक कम ही डालिएगा क्योंकि हमने चिकन को पहले भी लगाया हुआ था। और 2 टेबलस्पून शामिल करेंगे सिरका। 2 टेबलस्पून ही हम शामिल करेंगे हॉट सॉस और 2 टेबलस्पून ही शामिल करनी है हमने चिली सॉस। और 2 टेबलस्पून ही हम शामिल करेंगे सोया सॉस। अब हमने डालना है कुटा हुआ अदरक। 1 टीस्पून शामिल करेंगे पिसा हुआ अदरक। इसके बाद हमने इसको अच्छी तरह से लगा देना मसाले को ऊपर नीचे करके, ताकि जो इनकी हमने कटिंग की है अंदर से अच्छी तरह जो मसाला ना इसके लग जाए। अच्छी तरह से हमने इसको उल्ट पुलट करके लगाना है ताकि अच्छी से ये मैरिनेट हो जाए। अब हमने इसको 20 मिनट के लिए रेस्ट देना है। अब हमने मैदा लेना। मैदे में हमने थोड़ा सा नमक शामिल करना, मैदे के हिसाब से ज़्यादा नहीं, सिर्फ जितना मैदा उतना ही हमने नमक डालना है। और थोड़ी सी हमने शामिल करेंगे इसमें काली मिर्च। और 2 अंडे लिए हमने, इनको अच्छे से फेंट लिया है। अच्छे से फेंट लिया। फेंटने के बाद हम एक एक पीस को उठाएंगे। इस तरह पहले हमने अंडे में इसको डिप करना है। अंडे में डिप करने के बाद अब हमने मैदे की कोटिंग की तरफ जाना है। मैदे में रख कर हमने इसको अच्छे से दबा कर इस तरह हमने मसलना है इसको, ताकि इसके क्रंच जो है ना अच्छे से बन जाएं। इस तरह हमने इसको भी उलट पुलट कर अच्छे से लगाना है। जितना हम अच्छे से लगा सकते हैं उतना ही हमने लगाना है। फिर इसको हमने इस तरह करके झाड़ लेना है। ऑयल को पहले ही मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लिया है। इसी तरह एक पीस को डालेंगे और पकने देंगे और लाइट ब्राउन होने तक पकने देंगे ताकि क्रंच अच्छे से बने। और फ्लेम को भी हम लो कर लेंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छी तरह टेंडर हो जाए। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा कलर आया है, इस पर कितने अच्छे क्रंच बने हैं। ये दोनों तरफ से ब्राउन हो चुका है। अब हम इनको निकाल लेंगे और तमाम पीसेस को इसी तरह आपने फ्राई करना है। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। कितने अच्छे जूसी और क्रंची KFC जैसे हमारे चिकन लेग पीस तैयार हो चुके हैं। ये देखें माशाल्लाह कितना अच्छा कलर आ चुका है। क्रिस्पी फ्राई चिकन हमारे तैयार हो चुके हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। कमेंट्स में बताइए आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी। आने वाली वीडियो के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।